हेलो दोस्तों, कैसे हो। आज हम बताएंगे कि पिस्टल मिस्ट्री हम इजीली कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहले हमें आर्केड में आना है। जो एशिया सर्वर है उसे चेंज कर कर हमें यूरोप लगा लेना है और क्विक मैच खेलना है, या कोई और नॉर्थ अमेरिका वगैरह जिसमें तो आपकी हाई पिंग आती होगी। फिर उसके बाद हमें क्या करना है कि क्विक मैच खेलना है। उसमें बहुत बार पिस्टल मिस्ट्री आती रहती हैं। अगर पिस्टल मिस्ट्री नहीं आती है तब भी हम ये यूज कर सकते हैं पिस्टल को इनेमी को मारने के लिए। और ज़्यादातर और भी सर्वर में बंदे उतने नहीं खेलते हैं और ज़्यादातर बॉट ही आते हैं। एक काम करना, आप ऑटो मैचिंग बंद कर लेना जिससे आपको ज़्यादा किल मिल सकें, और इस तरह से आप जल्द से जल्द अपना पिस्टल मिस्ट्री कंप्लीट कर सकते हो। दोस्तों, अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर करना दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।